أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا قال قال النبي صلى الله عليه واله وسلم رضى الله الوالدين سخط الله الوالدين خالقا تیری آن سب میرے پانیاں رازقا تیری آن سب مہربانیاں جندے جندے تے اللہ پاک دی مہربانی چاہے کوئی چھوٹا وڈا نوجوان بزرگ میریاں ماواں بہن اپنے گھر دے اندر بیٹھن دیاں جندے تے اللہ پاک دی مہربانی او بندہ بولے باقی میں کسے نوں نہیں کہاں گا خالقا تیری آن سب مہربانیاں مولا تیری شان نرالی نبی ولی سب تیرے سوالی جیڑا تیرے در تے آوے اونوں نہ موڑے کدی وی خالی مولا تیری شان نرالی نبی ولی سب تیرے سوالی جیڑا تیرے در تے آوے اونوں نہ موڑے کدی وی خالی جدو دیئے اسا ہوش سنبھالی اسا ہاں تیرے درد سوالی اسا کسے درد جانا نہیں اسا کسے در تے جانا نہیں اللہ تو ہی خیرا پانیاں خالقا تیری آن سب مہربانیاں اے جڑے جملے میں پڑھن لگا جڑے بھائی نو ہوش و آواز اندر بیٹھا زندہ ذہن میری طرف ہے انشاءاللہ ایٹومیٹکلی آمین کہے گا اللہ سونے یا توفیق تو دے دے شہر مکے دے وچ میں جاواں زندہ زندہ دل کر دے آمین کہہ دیو پتہ نہیں کیڑا گناہگار بیٹھا اللہ ساڑی دعا قبول کرے تے اللہ سانو مکے مدینے دیاں زیارتاں نصیب فرما دے اللہ سونے یا توفیق تو دے دے شہر مکے دے وچ میں جاواں مکے دے وچ جا کے مولا حرم پاک دے چکر میں لاواں ملتزم دے نال سینہ لا کے معاف میں اپنے گناہ کرواواں آپ زمزم پیواں مولا آب زمزم پیواں اللہ کر دے تو آسانیاں خالقا تیری آن سب مہربانیاں رازقا تیری آن سب مہربانیاں تمام قسم دی حمد و ثنا اللہ رب العالمین دی بابرکت ذات خاص درود و سلام امام کائنات جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی بابرکت ذات دوستو بھائیو نوجوانو بزرگو اللہ پاک دا بہت ہی بڑا احسان ہے جس مالک ملک نے اج سانو عشاء دی نماز با جماعت ادا کر کے اج چھوٹا جا درس قرآن سماعت کرن دی توفیق عطا فرمائی میں اللہ کولو دعا گو ہاں اے اللہ میرے بھائی مولانا ارشد ڈوگر صاحب جنہاں نے ماشاءاللہ اج دے اس پروگرام دا انعقاد کیتا اللہ پاک میرے بھائی دی زندگی دے اندر علم دے اندر عمر دے اندر برکت عطا فرمائے اللہ اس مسجد نو تا قیامت آباد فرمائے اللہ اس مسجد دی انتظامیہ اس مسجد دے نال پیار کرن والے اللہ سب دی حفاظت فرمائے ادھر توجہ میری طرف کریا جے میں گل ایک کرنی ہے انشاءاللہ اس دا تانوں فائدہ ہوئے گا گل اوہی چنگی جڑی تھوڑی کیتی جائے سمجھ آ جائے گل اے ہے جس اولاد واسطے والدین نے ہاتھ اٹھائے ہون تے او اولاد کامیاب ہوئی کہ نہیں ہوئی دو واقعے
दो वाक्य सही हदीस दे अंदरों इंशाल्लाह मैं सुना के इजाजत चाहवांगा। मेरा सबक दा नाम याद कर लिया जी, जिस औलाद वास्ते मापिया ने हाथ उठाए होण, अजकल मापे शिकायतां लैके नजर आंदे ने, करी साहब दुआ करो साडा पुत्तर नेक नहीं बनदा, साडा पुत्तर साडा कहना नहीं मनदा। ओ मेरे भाई, मेरा पैगाम है अपनी औलाद वास्ते दुआ तू कर, तेरी औलाद नूं अल्लाह नेक खुद बना देगा। आ अल्लाह पाक दा कुरान, नबी पाक अलैहि सलातु वस्सलाम दा फरमान, अल्लाह मैनूं हक और सच बयान करन दी तौफीक अता फरमाए। अजीजा मन अर्ज करता पिया मुसलमान भाईओ, ऐसी तो कोई बात नहीं करांगा जिंद नाल आले अतहार दी तौहीन होवे। मेरे कमली वाले वजूहा दे चेहरे वाले वल्लैल दी जुल्फा वाले माजाक दे काज वाले वमा रमई तई जरमई तवला किन्ना खरमा दे पाके देन वाले दी तौहीन होवे। हसनैन करीमैन दे नाना जान दी तौहीन होवे। या यूहन मुजम्मल दी कमली ओढ़न वाले आओ, या यूहन मुदस्सर दी कमली ते सोन वाले आओ। जी जी रब जलील जी की लाने, अल्लाह करीम ने फरमाया सोने महबूबा यासीन वल कुरआनिल हकीम दे ताज वाले आम। जी जी रब्बे जलील जी की लाने, ऐ सोने महबूबाओ इन्ना दुनिया वालिया नू ऐलान कर दियो अल्लाह जी की हुक्म है। अल्लाह करीम ने फरमाया, अल्लाह फरमांदे वाकाजा रब्बुका अल्लाह ताबुदू इल्ला इयाहू व बिलवालिदैन इहसाना व कजा रब्बुका, तेरे रब ने फैसला कर दिता, अल्लाह करीम ने हुक्म जारी कर दिता। आजीजा ने मन तेरे सामने गल रखना चाहना, अगर तेरे मेरे पिंड दे अंदर कोई बंदा फैसला करे तो कवे मौलाना साहब कारी साहब हाफिज साहब, मैं इस दे फैसले नू नहीं मनदा, मैं कोई इतराज पेश नहीं करांगा। ओ छे चक दे बासियों, मैं पैगाम देना चाहना वा, अगर तेरे मेरे मुल्के पाकिस्तान दे अंदर कोई वजीर फैसला करे, कोई हुक्मरान फैसला करे तो कवे मदनी साहब मैं नहीं मनदा, मैं कोई एक्शन नहीं लवांगा। जो मेरे अल्लाह करीम का कुरान आ जाए, जो मेरे नबी करीम का फरमान आ जाए, उदो अगरचे मगरचे चूच रह नहीं चलेगी, उदो चलेगी ते समीना वाता ना। अल्लाह करीम ने फरमाया वाकाजा रब्बुका अल्लाह ताबुदू ऐ सोने महबूबाओ, तेरे रब ने फैसला कर दिता। कुरान की आयत का तर्जमा पढ़िया वे, अगर तेनू कुरान दे फिर भी ना यकीन होवे तेरे क्या कहने। वकाजा रब्बुका अल्लाह ताबुदू, तेरे रब ने फैसला किया है मेरी इताद करन तो बाद, मेरे रसूल की इताद करन तो बाद, अगर किसी की ताबियादारी करनी है, अगर किसी की फरमा बरदारी करनी है, अल्लाह ताबुदू इलाहू व बिलवालिदैनी इहसान। अल्लाह करीम ने फरमाया सोने महबूबा, तुसी जनाब ना अपने वाले दैन दे नाल प्यार करना है, अपने वाले दैन दे नाल मुहब्बत करनी है, अपने वाले दैन दे नाल चाहत रखनी है। अजीजा ने मन आ तेनू मैं पहला पॉइंट दसा, जिस औलाद वास्ते मापिया ने हाथ उठाए होण, उन्हां मापियां दे हाथ उठे मेरा अल्लाह कैवें रद्द कर देवे, एवें तेनू मेरे नबी करीम फरमाते सी, सत्तर वली एक सैड ते होण, कली मां एक सैड ते होए, इन्हां सत्तर वलियां दी दुआ कबूल होन तो पहला मेरा अल्लाह करीमा दी दुआ नू कबूल करदा है। अगर तेनू ना यकीन आए, आ तेनू सही मुस्लिम खोल के वहावा, आ तेनू सही बुखारी खोल के वहावा, अगर तू सही बुखारी नू मनदा है। अजीजा ने मन, इस दुनिया दे बड़े वड्डे अल्लाह दे वली गुजरे ने जिन्हां दा नाम वली जुरै जे, ओए लोगो वली किनू क्या जांदा है, वली उस बंदे नू क्या जांदा है जिहड़ा बंदा अल्लाह दे सामने रुकू सजूद करे, अपने अल्लाह दी नाफरमानी ना करे। ओ बंदा जदों भी अल्लाह दे सामने हाथ उठाए, अल्लाह उस दी दुआ नू रद्द ना करे। ऐसा करके एक दिन आया, मां वली जुरैज दे इबादत खाने दे सामने आ गई। अजीजा ने मन मुसलमान भाईओ, ऐसा करके मां ने आवाज लगाई, ओ जुरैज अपनी मां दी गल दे सुन, ऐ जुरैज अल्लाह दी इबादत करन वाला, अल्लाह दे नाल हम कलाम होन वाला, इंदे ज़हन दे अंदर ख्याल आया मैं अपनी मां दी गल बाद च सुनांगा, पहला अपने अल्लाह दे नाल हम कलाम होन वाला। ओए छे चक
दे अंदर रहने वाले आओ, आज मैं सवाल करांगा, तू पांच वक्त दी नमाज भी बड़ी मुश्किल पढ़ना है, तू अल्लाह दे सामने जनाब ना बड़े मुश्किल आके खड़ा होना है, लेकिन फिर भी अपने मापिया की ना फरमानी करे, तेनू मैं मुसलमान कैवे कवा, तेनू मैं कैवे मापिया का ताबेदार कवा, इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। अजीजा ने मन इस तरह करके शामा पै गई, आओ माँ वापस चली गई, दूजा दिन फिर होया, पुत्र पावे जमाने का वली होवे नहीं हो माँ दे पैरां दी खाक वर्गा, ओए वली जुरै जल्ला दी इबादत करन वाला। दूजा दिन होया, माँ ने फिर आवाज लगाई, ए पुत्र फिर अल्लाह दे सामने रुकू सजूद दे अंदर, इस पुत्र ने फिर गल नहीं सुनी, ओए लोगो मुहद्दिसीन लिखदे ने, तीजा दिन होया, माँ ने फिर आवाज लगाई, ए पुत्र फिर अल्लाह दे सामने झुकया होया, ऐसा माँ तंग आ गई, ओए लोगो मेरे नबी करीम ने एवें ते नहीं फरमाया, अगर पुत्र अगर बंदा नफली नवाफल पढ़दा होए, इधर आके माँ आवाज लगाए, अपनी नफली इबादत खत्म कर दियो, पहला अपनी माँ दा हुक्म मनो। वली जुरैज नफली नवाफल पढ़न वाला जनाब ना बड़ा सदको खैरात करन वाला, अपनी माँ दी गल ना मनी, माँ दरवाजे तो हट के जान लगी, ओए लोगो मावां ते मावां हुंदियां ने, इस माँ दा दिल टुलिया, ओए पुत्रा मैनू तीन दिन हो गए तेरे दरवाजे ते आंदिया, ओ मेरे बेलियां जरा सुनिया कर ना, इन्हां मापिया दे दुखी दर्द सुनिया कर, अज तू किन्ना दे पिछे लागे, इन्हां मापिया नू कहना है, मामा तुम्हें तो बोलना नहीं आता, पापा तुम्हें तो बोलना नहीं आता, तुम कौन होते हो मेरी जिंदगी का फैसला करने वाले, ना ना मेरे वीर, जिथों मापे कह रुक जा उथे रुक जाया कर, जिथे मापे हुक्म देन पुत्र चल उथे चल पिया कर, ओ जिन्ना मापिया का हुक्म मनिया उन्हां नू मेरे रब ने जलील नहीं किया, बल्कि ओ वक्त दे मुहद्दिसीन बन गए, बल्कि ओ वक्त दे हुक्मरान बन गए, उन्हां नू हुक्मरान सलूट करन वाले बन गए। अल्लाह जानदा जे मुसलमानों इधर वेखना, माँ जान लग्या कहंदी है, ओ जुरैज तू अपने मरण तो पहला किसे जानिया औरत दा मुंह वेख के मरेगा। अल्लाह जानदा जे मुसलमानों मेरे उस्ताज़ा इकराम मौजूद ने इस वाक्य की तहकीक कर सकते हो, एहले हदीसा दे स्टेज ते सही वाक्या सुना रहा वे। इस तरह करके कई दिन गुजरे, कई दिन गुजरे, वली जुरैज नूं लोकां पकड़िया, ओए गल मशहूर हो गई, वली जुरैज ने किसे जानिया औरत दे नाल जनाह कीता, उहदी गोद दे अंदर बच्चा, ये लोकी कहंदे पए ने ये बच्चा वली जुरैज दा है, कबीले दा सरदार आया, आवाम आई, उन्हां पकड़िया, इस जुरैज नूं मारना शुरू कर दिता, मेरे वली जुरैज नू इतना मारिया, इतना मारिया, मेरा जुरैज बेहोश हो गया। ओए लोगो जड़ा सबक मैं देन लगा, पुत्र पावे जमाने दा वली होवे नहीं जे मां दे पैरां दी खाक वरगा। अल्लाह जानदा जे मुसलमानों मेरे वली जुरैज नू इतना मारिया, मेरे जुरैज बेहोश हो गए, जुरैज नू होश आईया, पुछन लगे बेलियो मैनू केड़ी वजह तो मार दे पै जे। वली जुरैज नाले रोई जा रहे ने, नाले पुछी जा रहे ने, ओ बेलियो मैनू क्यों मार दे पै जे। कबीले वालिया क्या, ए जुरैज ए जानिया औरत खड़ी है, इंदी गोद दे अंदर बच्चा है, ए लोकी कहंदे ने ए जुरैज दा बच्चा है। अल्लाह जानदा मुसलमानो वली जुरैज ने होर इचकियां परनियां शुरू कर दित्तियां, रब्बा सोहणिया ए किहड़ा वक्त मेरे कोल लैके आ गया, मैं कदी तेरी ना फरमानी नहीं कीती। ओ बेलियो जिहड़े अल्लाह वाले होण, अगर मापिया की वह भी ना फरमानी करन, अल्लाह उन्होंने भी सजावां दे देंदा है, लेकिन हाय मैं कुर्बान जावा। ओए अल्लाह दे वली ने फौरी अल्लाह वल काल मलाई, किसे डीपीओ नु नहीं बुलाया, किसे डीसीओ नु नहीं बुलाया, किसे नंबरदार नु नहीं बुलाया, किसे वडेरे नु नहीं बुलाया, बल्कि फौरी अल्लाह दे नाल काल मलाई। रब्बा सोणिया ऐ की माजरा बन गया, मेरे अल्लाह करीम ने कहा, ऐ जुरैज ओ वक्त याद कर जदों तीन दिन तेरी माँ तेरे बूए ते आई, तू अपने माँ की आवाज नहीं सुनी, इस जनाब नाल माँ दी ना फरमान दी मैं तेनूं सजा दित्ती है। और रही गल हुण तेरी इज्जत दी, हुण तेरी इज्जत मैं इंज रखांगा, तेरा काम है उस बच्चे वल इशारा करे, बच्चे दी बोली मैं बुलवावांगा, मैं जमाने दे सामने रख देवांगा, पुत्र पावे जमाने दा वली होवे नहीं जे मां दे पैरां दी खाक वरगा। अगर तुसी मेरा इतना जुमला याद कर लो, तुहानूं मेरी तकरीर नहीं भुलेगी। अल्लाह जानदा सुबह तुसी भी कहोगे, पुत्र पावे जमाने दा वली होवे नहीं जे
मां दे पैरां दी खाक वरगा अल्लाह जान दा मुसलमानो अल्लाह करीम ने कहा ऐ जुरैजा तेरे तेनू जिहड़ी सजा मिली ए ते तेनू मां दी ना फरमानी दी वजह तो हुण मैं तेरी इज्जत रखांगा तेरी इज्जत मैं रखांगा जरूर लेकिन वजह एक बनेगी तेरा काम इशारा करना और बुलाना मैं रब दा काम है। वली जुरैज ने इशारा किया ऐ बच्चा बोलिया ऐ बच्चे ने बोल के कहा ओ कबीले वाले हो मैं जुरैज दा बच्चा नहीं मैं ते एक फलां बकरियां दा चरवाहा मैं ते उंदा बच्चा। ओए लोग मुफस्सरी लिखदे ने जिंदगी दे अंदर तीन छोटे बच्चे मां दी गोद दे अंदर दुध पीण वाले बोले ने जिन्ना दे अंदर एक बच्चा हो तुसीं वाकया सुनिया होएगा बीबी मरियम जनाब ना ऐसा करके अपने कबीले वालियां को ले आई ओए बिन खावत तो बच्चा लेके आई अगर तेरे मेरे माशरे दे अंदर कोई जनाब ना लड़की बिन खावत तो बच्चा लेके आ जाए हर बंदा कहेगा यार इन्ने ते किसे दे नाल मुंह काला किया लेकिन मैं कुर्बान जावा अगर अल्लाह जिन्नू देन ते आए अल्लाह बिन खावत तो भी देंदा है अल्लाह जिन्नू ना देवे लोकी मंगदे रहंदे जिंदगियां गुजर जांदियां अल्लाह उन्नू भी नहीं देंदा लेकिन इधर मां दी इज्जत दा मसला आया अल्लाह अगर मां दी इज्जत दा मसला रखे ओए लोगो इत्थे भी बच्चा बोलिया जे इधर तवज्जो मेरी तरफ करिया जे अल्लाह जानदा जे मुसलमानो बीबी मरियम कबीले वालिया कोले आ गई कबीले वालिया क्या या उख्ती हारून ना तेरा बाप इस तरह दा ना तेरी मां इस तरह दी किंदे नाल मुंह काला करके आ गई अल्लाह करीम ने कहा नी मरियम तू अपने कबीले वालिया कोले जाके बस उन्हां नूं इतना कह दे मैं ते रोजा रख्या होया है। बीबी मरियम चुप हो गई अल्लाह करीम ने कहा नी मरियम हुण इत्थे भी मैं बच्चे दी गवाही पावांगा तेरा काम है ईसा अलैहि सलातु वस्सलाम वल इशारा करना ओए लोगो 15 महीने दा बच्चा 2 सालां दा बच्चा मैनूं दस्सो ते सही तेरे मेरे माशरे दे अंदर 3 साल दा बच्चा गुफ्तगो नहीं कर सकदा इधर 2 साल दा बच्चा ईसा अलैहि सलातु वस्सलाम अल्लाह करीम ने कहा नी मरियम तेरा काम ईसा इशारा करना ईसा नूं बुलाना मेरा काम है तू कहेगा मदनी वीर दलील दे आ तेनूं दलील सुनावा अहले हदीस जो आओ अल्लाह जानदा जे मुसलमानो 14वां पारा सूरत मरियम अल्लाह करीम ने कहा मरियम तेरा काम है सवाल अपने बेटे वाल इशारा करना मेरा काम है तेरी इज्जत रखना ऐसा करके बीबी मरियम ने इशारा किया अल्लाह करीम ने कहा ईसा तेरी मां दी इज्जत दा मसला ही हुण बोल ईसा अलैहि सलातु वस्सलाम ने कहा काला इन्नी अब्दुल्ला आतानियल किताबा वजअलनी नबिया अल्लाह जानदा जे मुसलमानो ऐसा करके बीबी मरियम ते भुगतान लगा बीबी मरियम ने कहा अल्लाह जी ऐ की मसला बन गया मेरे अल्लाह करीम ने कहा ऐ ईसा अज तेरी मां दी इज्जत दा मसला ही अल्लाह करीम ने कहा मरियम अपने बच्चे वल इशारा कर इस बच्चे ने इशारा किया अल्लाह करीम ने अपनी बोली बुलवाई ओए लोगो इत्थे भी मेरा पैगाम ही जदो मां दी इज्जत दा मसला अल्लाह ना किसे वड्डे नूं बोलन देवे अल्लाह ना किसे छोटे नूं बोलन देवे अल्लाह ना किसे वड्डेरे नूं बोलन देवे ओए सारे मिलके बोलिया जे जदों मां दी इज्जत दा मसला आया उदों कौन बोलिया अल्लाह बोलिया जो मां दी इज्जत दा मसला आया अल्लाह कैवें बोलिया ओए लोगो कईआं जुबानां दे अंदर मेरे रब दे अल्फाज आ गए अल्लाह करीम ने कहा ईसा कह काला इन्नी अब्दुल्ला आतानियल किताबा वजअलनी नबिया ईसा अलैहि सलातु वस्सलाम ने कहा मैं अल्लाह दा नबी बन के आया मैनू अल्लाह ने किताब दे के भेजिया मुख्तसर वाकया मैं इजाजत चाहना मेरे घर सब मौजूद ने हजरात जिन्ना पुत्रां वास्ते मापिआं दे हाथ उठे होण तुसीं नाम जानदे होवोगे हाफिज अब्दुल रहमान असुदैस कह दो हाफिज अल्लाह ताला
इमाम कैवें बने ने छोटे जे बच्चे घर के अंदर गुरबत है। इमाम मालिक मुजाहिद अपनी किताब के अंदर वाकया नकल करते हैं, यह छोटा जा बच्चा माँ ने खाना पकाया घर के अंदर गुरबत बड़ी है, माँ खाना पका के काम कर लग गई है। हाफिज साहब ने बुक मट्टी का भरिया खाने के उत्ते तोड़ दिता। माँ सी माँ ने कहा पुत्रा घर के अंदर गुरबत बड़ी है, एक टाइम का खाना पता नहीं कैवें पकया, तू इनू भी जाया कर दिता है। माँ का दिल डुलिया, माँ ने गुस्से के अंदर आके कहा वो मेरे बुजुर्गो मेरी माँ भैनों अगर पुत्र गलती करे गुस्से के अंदर आके बदवा ना दिया जी, क्योंकि मापिया के हाथ उठे अल्लाह कदी रद्द नहीं जे करता, चाहे बदवा हो चाहे दुआ हो। हाफिज साहब की माँ ने कहा जा पुत्रा अल्लाह तेनू खाने काबे का इमाम बनाए। अज देख लो डॉक्टर जाकर नाइक हाफिज़ अल्लाह ताला साडे मुल्के पाकिस्तान के अंदर आ रहे ने, उन्होंने उन्होंने ये मुकाम क्यों मिलिया? ओए माँ की इज्जत करने की वजह दो। अल्लाह सही बुखारी का वाकया करन दे अंदर इलाके दे अंदर चलन वाला उवैस करनी नबी पाक इस दुनिया तो जान लगे कहन लगे ओ मेरे बेलियो जिथे तुहानू उवैस मिले ना उहदे कोलों दुआ करवाया जे। नबी पाक का दौरे खिलाफत गुजरिया, हजरत अबू बकर सिद्दीक का गुजरिया रजी अल्लाह ताला अन्हो, हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो का दौरे खिलाफत आया, हज का मौसम है हजरत उवैस करनी सामने बैतुल्लाह खड़े ने अल्लाह को दुआवां करते पे ने, की मंजर होएगा। इधर तवज्जो मेरी तरफ करे जी, आखिरी पैगाम जी अगर तेनों समझ लग जाए, जेड़ा बंदा मापियां दी फरमा बरदारी करता है वह मेरे भाई कभी तेरे यार तेरे ते राजी नहीं होंगे, जिन्ना मर्जी खुआ पिया लै तेरे सज्जन तेरे ते नहीं राजी होंगे, वह तेरे लगोठिए यार तेनों तेरे मुश्किल वक्त छड़ जाएंगे, ओए तेरे काम अगर आएंगे तो तेरे मापे आएंगे। ओए माँ उदों भी कहती है पुत्र अगर बुरा हो ना, माँ कहती मेरे दिल को पुछो मेरा पुत्र मैनू कितना चंगा लगता है। ओए काला पुत्र होए तो उनकी माँ जाके पूछा कर तेरे पुत्र का रंग काला ही, दस तेनू कैवें लगता है। हाए मैं कुरबान जावा, हजरत उमर बिन खत्ताब ने देखा ऐ ते बंदा ओ ही लगता है जिंदे बारे नबी पाक ने गवाहियां दित्तियां सी, जिथे तेनू उवैस मिले उनके कोल जाके दुआ करवाया जे। हजरत इस तरह करके हजरत उमर बिन खत्ताब खुद भज पै, ओए वक्त दे अमीरुल मोमिनीन खलीफा सानी हाए हाए मैं कुरबान जावा, ओए हुक्मरान समझ लो इस तरह खुद भज पे उवैस करनी ने वेख्या लगता अज खैर नहीं, ओए जमाने का हुक्मरान मेरी तरफ आ रहा है, उवैस लगता तू कोई गुनाह किया। हजरत उमर कोले आए आके क्या बेलिया तू कितने उवैस से नहीं? फरमाया जी जी अमीरुल मोमिनीन मैं उवैस हां, मैनू हुक्म किया हुंदा मैं तुहाडे कोले आ जांदा। ओए जिन्ना ने मापियां दी इताअत कीती है वक्त दा हुक्मरान होए अल्लाह नू खुद कोले लैके आ जांदा ही। हाए हाए मैं कुरबान जावा, हजरत उमर आ गए फरमाया सोनिया अपने हाथ चक ते मेरे वास्ते दुआ कर। अमीरुल मोमिनीन जी मैं दुआ करा? फरमाया हाँ तू ओ ही बंदा है जिंदे बारे नबी पाक ने आखिरी लम्हा च गया सी जिथे तेनू उवैस मिले होंदे उंदे कोलो दुआ करवाया जे। अच्छा उवैस मैनू इतनी गल दस, नबी पाक ने ये अल्फाज कहने तू केड़ा अमल करदा रहा जिंदी वजह तो नबी पाक अल्फाज कह गए? ओ मेरे बेलियो उवैस नबी पाक की जिंदगी के अंदर जिंदा सी, नबी पाक के दौरा हाजर के अंदर जिंदा सी, लेकिन नबी पाक का सहाबी नहीं बन सकया, वजह की सी? कहन लगा हजरत उमर जी मेरे घर के अंदर एक बुढ़ी जी माई सी जिंदे को ना टुरिया जाए ना खादा जाए ना पेशाब करन जाया जाए, मैं अपनी माँ की इताअत करता रहा, मेरी चाहत बड़ी सी मैं अपने हुजूर का दीदार करा, लेकिन मैनू हुजूर का दीदार इस वजह तो नसीब नहीं होया, मेरे घर के अंदर माँ सी, ए ना होवे मैं इधर हुजूर की इताअत करन वास्ते आ जाता, हुजूर का चेहरा तकन वास्ते आ जाता, उधर मेरी माँ रुल रुल के मर जाए। उवैस ने कहा हजरत उमर जी मैं अपनी ईमान की इताअत करता रहा, हुण मेरी माँ फोत हो गई मैं हज करन वास्ते आया। हजरत उमर हिचकियां पर के रोन लग गए, कहन लगे वाकई सोने महबूबा जड़ा माँ की इताअत करे जड़े मापियां की फरमा बरदारी करे चाहे पुत्र जमाने का वली होवे नहीं जे माँ के पैरों की खाक वर्गा, अगर वक्त का हुक्मरान आए अल्लाह टोर के उन्होंने इन्हों माँ इन्हों पुत्रां दे कोले लैके आ जांदा है जिन्हां ने मापियां की इताअत की होए। वाह रब्बा तेरी करम नवाजी क्या बाप नू जिगरे दिते, लख मंगिया कोई दारी ना देवे इन्ने बंगले ना ला दिते, एक महीना कराया न दिए लोका बर्तन बार ने सुटे, जिस शह ते पुत हथ सी रखदा मैं सारे चाला दिते, लठा लावे खदर पावे इन्ने मथे वट नहीं जे पाया, बाबल बुढ़ा होया जिस दम
पुत्रा मंजा बोए गे डाया कंड करके जद पुत जा लंघिया। मेरी सारी तकरीर का खुलासा कंड करके जद पुत जा लंघिया कले जा फटन नू आया जा पुत्रा सुखी चवसे असा लिखिया चोली पाया ओए लठा लावे खदर पावे इन्ने मथे वट नहीं जे पाया बाबल मरिया जिस दम इन्ना पुत्रा रोला पाया ओए लख लगा मरने ते वी हिस्सा आया ओए लख लगा मरने ते किते दफन किते कफन किते मौलवी नू पैसे किते मौलवी ने नहलाया किते खाना पकाया लख लगा मरने ते पांच पुत्र छोटे कोल भी सालों इंदा पुत्र नहीं लख लगा मरने ते वी हिस्सा आया ओए जा जलिया नकमिया पुत्रा इस सखी दा की मुल पाया। नबी पाक ने फरमाया ओ घर खुशबख्त ने जिन्ना घर के अंदर बुजुर्गों के जनाजे उठते ने दुआ कराया कर अल्लाह अगर मेरे वाले दैन की चार पाई उठी मेरे दरवाजे तो उठे अल्लाह को दुआ करना जो मैं तालिबे इल्म ने तुसा अहबाब नू अपना सबक सुनाया अल्लाह सब तो पहला मैनू फिर तुसा अहबाब नू अमल करन दी तौफीक अता फरमाए। जिस घर विच मां नहीं हुंदी उस घर विच छां नहीं हुंदी जे मां वल्लों भी हाँ हो जाए सोने रब वल्लों भी ना नहीं हुंदी।